वेलकम बैक टू मेरा चैनल टी2 वर्ल्ड। तो मैं आपको टी2 की शैतानियाँ दिखाती हूँ, वो कर क्या रहा है आज की वीडियो में। तो चलिए देखते हैं उसकी शैतानियाँ, और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल। मीठा तो है। मीठा हमारा कुछ छोटे डाल ले तेरे वाले आस्ते आओ आओ चलो आओ। टीटू खा लिया आपने? आओ।